क्या आपको पता है टाटा मोटर्स अपने कार्स के साथ अपने ट्रक्स में भी एडास फीचर्स देता है? जी हाँ, टाटा मोटर्स ने अपने प्राइमर ट्रक में एडास सिस्टम दिया है। टाटा का प्राइमर ट्रक जो कि टाटा की एसयूवी रेंज का सबसे पॉपुलर ट्रक है, उसमें दिया है एडास। इस ट्रक में 6.7 लीटर कमिंस का इंजन दिया है जो 300 हॉर्स पावर और 1100 न्यूटन मीटर का टॉर्क देता है। एडास के कोलाइजन माइटिगेशन सिस्टम से अगर ड्राइवर का ध्यान रोड से भटकता है और आगे वाले गाड़ी से सेफ डिस्टेंस मेंटेन नहीं होता है तो यह सिस्टम बिना ड्राइवर की मदद के ट्रक में ब्रेक लगाकर ट्रक को टकराने से बचाता है और एक एक्सीडेंट होने से रोकता है। तो है ना कमाल का ये फीचर। ऐसे ही कॉमर्शियल व्हीकल के अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब टू राइट स्पार्क।